गाइस वीडियो को पूरा देखें भाई। ये वेल्डिंग मारने का तरीका बता रहे हैं, जॉइंट में कैसे वेल्डिंग मारना भाई। ये देखें, ये तरीका गलत है, इसमें गैप देना ज़रूरी है। इसमें गैप होगा तो वेल्डिंग बहुत मजबूत होगा भाई। ये देखें, कम से कम 4 mm का गैप दिया है। ये देखें, अभी आप वेल्डिंग मारेंगे तो ज़बरदस्त वेल्डिंग होगा और मजबूत वेल्डिंग होगा, स्ट्रॉन्ग वेल्डिंग। यही आइडिया ज़बरदस्त है किसी चीज़ को जॉइंट लगाना है तो। या राड को किस तरह चलाना है भाई, सब बता रहे हैं। देखें किस एंगल से राड को चलाना है भाई। ज़बरदस्त भाई, ज़बरदस्त। ज़बरदस्त ले रही है भाई, वेल डन।